ये एसी के इंडोर में से आवाज़ आ रही थी। अपन आगे चेक करने पे जो है एसी पूरा ओके था, रनिंग कंडीशन में था। फिर मैं जो है ऑन करके थोड़ी देर चलाने पे इसमें गैस लीकेज का प्रॉब्लम निकला। अब गैस लीकेज की प्रॉब्लम की वजह से जो इंडोर है उसके कॉइल के ऊपर जो है बर्फ़ जम रहा था, और जब कस्टमर एसी बंद कर रहे थे वो बर्फ़ जो है घुल जा रहा था। घुलने के बाद में ब्लोअर के उधर साइड में आ जा रहा था। फिर जो है उसके बाद में या फिर एसी कट ऑफ हो रहा था, जो भी हो रहा था, बहरहाल वो बर्फ़ गिर के उसकी वजह से आवाज़ आ रही थी। तो वो तो जो है बर्फ़ का प्रॉब्लम था, बर्फ़ की आवाज़ आ रही थी उसके अंदर। और एक दूसरा एसी है, अभी एसी में आमतौर पे अपने को आवाज़ क्यों आती बोले तो जो इंडोर का फ़ैन रहता, वो फ़ैन जो है कहीं भी अगर टच हो रहा, कभी क्या है स्क्रू लूज़ हो जाता, कभी जो है उसके अंदर ब्लोअर टूट जाता, या फिर जो है अनबैलेंसिंग हो जाता, कभी सर्विसिंग की वजह से भी जो है साउंड आता, एसी के ब्लोअर में से जो है आवाज़ आता, कहीं तो भी ऊपर लगता नीचे लगता, या फिर इंडोर के मोटर की जो बेरिंग है वो भी ख़राब हो सकती। कभी कभी क्या है बुश का भी जो है प्रॉब्लम आया था अपने को, जो भी जिस बुश में जो है अपने को बैठा हुआ रहता फ़ैन, उसमें भी जो है एक छोटी सी गोल जो है रिंग बनी हुई रहती है, वो रिंग भी जो है घस से जाती, कभी तो घस जाने की वजह से उसमें भी प्रॉब्लम आता, तो बुश चेंज करना पड़ता। और कभी क्या है बहुत ज़्यादा मशीन पुराना हो गया तो उस सूरत में भी जो है चल चल के घसड़े जाता मशीन, तो उस सूरत में तो बॉडी चेंज करना पड़ता अगर पुरानी मिली तो, नहीं तो उसका कुछ भी दूसरा सोल्यूशन नहीं है, मशीन ही चेंज करना पड़ता। तो आप लोग भी जो है कमेंट्स में बताओ और कितने तरह के आवाज़ आते हैं और उसको कैसा सॉल्व करना है। अब थोड़े बहुत चीज़ें जो है अपन जो एक्सपीरियंस करे थे वो आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रहा हूँ। और एक चीज़ है इसके अंदर, एक छोटी सी पट्टी लगी हुई आती स्टील की, वो भी अगर निकल गई या फिर वो ऊपर नीचे हो गई तो दबी भी जो है साउंड आता है इसी के अंदर।